देखें ये एक सुजुकी रावी है, यूरो है, 19 मॉडल गाड़ी है। गाड़ी में एक मसला आ रहा है, गाड़ी चलते चलते एक झटका मार रही है, यानी कि एक हल्का सा मिस फायर कर रही है। अब मिस फायर कर क्यों रही है गाड़ी, ये एक अजीब किस्म का फॉल्ट है। मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ ताकि आपकी गाड़ी भी नहीं हो, गाड़ी में सारी चीज़ें ना चेंज करनी पड़े, फ्यूल पम्प ये वो लटरन पटरन सब चीज़ें चेंज करनी पड़ जाती हैं। तो मैकेनिक हज़रात कोई बात को जल्दी जल्दी समझ में नहीं आता ये फॉल्ट क्या है, ठीक है। तो ये गाड़ी में मसला ये है कि गाड़ी चलते चलते अचानक से झटका मारती है, ये इसमें मसला है। तो इसके लिए अभी मुझे इसमें अंधेरा करना पड़ेगा। मैं गाड़ी को स्टार्ट करूंगा, आपको फॉल्ट दिखाऊंगा और आपको बिल्कुल समझ आ जाएगी कि गाड़ी के अंदर फॉल्ट क्या है। अभी ये बिल्कुल मैं इसका जो फ्लैश लाइट है वो ऑफ करूंगा और उसके बाद आपको दिखाऊंगा, क्योंकि अंधेरे में आपने गौर से देखना है कि फॉल्ट कहाँ पर है। अच्छा, आप देखें अंधेरे में आपको स्पार्क नज़र आ रहा है। ये मैं अभी रोशनी जला के भी आपको स्पार्क दिखाऊंगा। ये देखें अब ये स्पार्क नज़र कैसे आ रहा है, ये वैसे भी नज़र आ रहा है और अंधेरे में नज़र आता है। तो जब आपने जब भी ये फॉल्ट चेक करना हो तो आप गाड़ी अंधेरे में चेक करनी है, आपने रोशनी में ना हो, बिल्कुल अंधेरे में हो। और मैं आपको जब रोशनी करके दिखाऊंगा कि ये फॉल्ट कहाँ से नज़र आ रहा है तो आप भी सोचेंगे ये बाकी यार फॉल्ट किसी जगह में है। ये अब आप देखें, मैं आपको रोशनी में दिखा रहा हूँ, वो देखें नीचे, वो देखें फॉल्ट नज़र आ रहा है। ये पिचकस मैंने क्यों रखा है, ये देखें जैसे ही, ये देखें अब ये होता क्यों, अक्सर ये फॉल्ट गाड़ियों में पैदा क्यों हो जाते हैं। और कहने का हज़रात को जल्दी जल्दी बात नहीं समझ आते, जो एक्सपर्ट लोग होते हैं उनको तो समझ आ जाता है, लेकिन बात को समझ नहीं आते। अब ये अक्सर लड़के वगैरह निकालते हैं ना प्लग वायर, तो खींचते हैं प्लास वगैरह डाल के ज़ोर से, तो ये निकलती नहीं है जल्दी से, यहाँ से ये हो जाता है सुराख, तो जिस वजह से ये लीक करना चला जाता है इनके, क्योंकि हाई वोल्टेज करंट होता है यहाँ पर, तो ये लीक होता है। आपने यहाँ हाथ नहीं लगाना, मैंने देखें ये पेचकस से ऐसे रख के चेक कर रहा हूँ। तो ये एक छोटा सा फॉल्ट था आपके साथ शेयर करना था। अगर आपकी गाड़ी भी इस तरह से अचानक से कोई काम वगैरह करवाया उसके बाद झटके मारने शुरू कर दे तो आप भी इस तरह से अपनी गाड़ी का फॉल्ट ट्रेस कर सकते हैं। मैं प्लग वायर बाहर निकाल के भी आपको दिखाता हूँ, बंद कर। ये देखें, ये लड़के वगैरह ऐसे पकड़ते हैं ना इसको ना, ये देखें यहाँ से तो प्लास से पकड़ के निकालने से ये क्या होती है कि लीक हो जाती है। ये देखें ऐसे, ये तो जब भी निकालें प्लास को बहुत ज़रा दबा के नहीं डालें। अगर डालते भी हैं तो आपने करना क्या है, इसके साथ कपड़ा रख लें, क्योंकि ये हार्ड होती हैं, जल्दी निकलती नहीं है। यहाँ से मैं इसका आपको देखने में आपको ये बिल्कुल ठीक लग रहा है। ये देखें इसका क्लिप, आपको किसी जगह से ये सुराख नज़र नहीं आ रहा है इसमें कोई भी। ये देखें ये प्लग वायर बिल्कुल ठीक नज़र आ रही है, किसी भी जगह से आपको इसमें नहीं नज़र आएगा। ये यहाँ पर ये बड़ा अजीब किस्म का फॉल्ट है गाड़ी में। ये देखें, तो आप इस तरह से कभी समझ ही नहीं पाएंगे कि गाड़ी में फॉल्ट क्या है। ये देखें मैं आपको गौर से दिखाऊंगा, आपको किसी जगह में इसमें कोई सुराख या और नज़र नहीं आएगा। तो मैं इसकी ये डॉक्टरी अभी करता हूँ, डॉक्टरी करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कहाँ से लीक कर रहा था करंट हिस्सा। आपको अगर दिखाऊँ, आप देखें इसमें इस तरह से देखने से कुछ भी पता नहीं चल रहा है। ये देखें आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है इसमें तार में। देखें कैसा टेक्निकली फॉल्ट है ना। अच्छा ये देखें, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, आपको मैं एक छोटा सा इसमें होल दिखाऊंगा। ये देखें, ये जो आपको छोटा सा इसमें सुराख नज़र आ रहा है ना, इससे करंट इसका लीक कर रहा है। अब इसमें आपने करना क्या है, इसमें आपने हल्की सी एल्फी डालनी है। पहले एल्फी डाल के इसके ऊपर आपने हल्की सी टैप लगा देनी है बस। जब एल्फी सूख जाएगी तो फिर इसमें से करंट बाहर नहीं आएगा। टैप बाद में आप हटा भी दें 2-3 दिन के बाद, कोई मसला नहीं है, लेकिन आपने हल्की सी एल्फी इसके अंदर डाल देनी है। तो अभी हम इसको एल्फी डाल के स्टार्ट करके चेक करते हैं कि यहाँ से फिर दोबारा करंट लीक होता है या नहीं होता।